जय माँ काली दोस्तों, हर हर महादेव। आपका हमारे यूट्यूब चैनल माँ कामाख्या शक्ति पर स्वागत है। आज का जो विषय है वह ये है कि अगर आपको रात में दरवाजे पे खटखटाहट की आवाज़ आती है, ऐसा लगता है कि आपका जो मेन गेट है उसे कोई बजा रहा है, या आपको छत पे धम-धम की आवाज़ आती है, आपको ऐसा लगता है कि आपकी छत पे कोई चल रहा है, आपको ऐसा लगता है कि आपका नाम लेके कोई पुकार रहा है, आपको अपना नाम सुनाई देता है, ऐसा लगता है कोई हमें आवाज़ दे रहा है, या सीढ़ी से किसी के आने जाने की आहट महसूस होती है पर कोई दिखता नहीं है। अगर आपके साथ भी ये सारी घटनाएं घटित होती हैं या आपके घर में ये घटनाएं हो रही है तो इसके पीछे बहुत बड़ा कारण होता है। अक्सर बहुत से लोग बताते हैं कि रात के समय हमें हमारा मेन गेट बजने की आवाज़ आती है, या हमें हमारे नाम से कोई पुकारता है, या हमें ऐसा महसूस होता है कि हमारे छत पे कोई चल रहा है, धम धम की आवाज़ आती है, ऐसा लग रहा है कोई कूद रहा है, या उन्हें ऐसा महसूस होता है कि उनकी सीढ़ी से कोई बार बार उतर रहा चढ़ रहा है, या उन्हें दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ महसूस होती है। और जब उन्हें कोई आवाज़ देता है तो उन्हें ऐसा महसूस होता है कि वो किसी परिचित की आवाज़ है, उनके किसी रिश्तेदार या दोस्त की आवाज़ है। पर वो जब बाहर जाते हैं, देखते हैं तो उन्हें कोई नज़र नहीं आता, आसपास भी उन्हें कोई नज़र नहीं आता। वो सोचने लगते हैं कहीं उनका ये वहम तो नहीं, पर यह वहम नहीं होता है। आपके घर में एक से अनेक दरवाजे होने पर भी केवल आपका मेन गेट बजता है, या आपका जो मेन दरवाज़ा है उस पर ऐसा महसूस होता है कि कोई इंसान या कोई मनुष्य खटखटा रहा है, तो इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम मेन गेट की बात करेंगे। अगर ऐसी घटनाएं रात के 11:30 से 3 या 4 बजे तक होती है, अगर आपके संग ये घटनाएं होती है तो आपको गेट खोलना नहीं है या बाहर जाके नहीं देखना है, आपको चुपचाप सोते रहना है, क्योंकि आजकल का जो समय है बड़ा ही खराब है। लोग तंत्र विद्याओं की ओर आकर्षित होते हैं। समाज में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो पैसे के लालच में किसी के ऊपर बुरा तंत्र करते हैं। जब ये बुरा तंत्र किया जाता है, षटकर्म किए जाते हैं किसी व्यक्ति पे, तो जो नकारात्मक शक्तियाँ होती है, भूत प्रेत होते हैं, ये सबसे पहले आपके गेट के ऊपर आते हैं। कई लोग ऐसे होते हैं कि जो आपसे ईर्ष्या करते हैं, आपका बुरा सोचते हैं, तो ऐसे लोग आपके ऊपर तंत्र क्रिया करवाते हैं, मूड प्रयोग करवाते हैं, मारण प्रयोग करवाते हैं, आपके ऊपर, आपके घर के ऊपर चौकी भिजवाते हैं। तो जब ये क्रियाएं चलती हैं तो आपके जो मुख्य दरवाज़ा होता है घर का, वो उससे प्रवेश करना चाहती है। ये मेन दरवाजे से प्रवेश करना चाहती है, ये अन्य दरवाज़ों से, या आपके घर की खिड़की खुली है या पीछे का जो बैक डोर होता है, अन्य दरवाजों से प्रवेश नहीं करती है। ये आपके मेन जो दरवाज़ा होता है वहीं से प्रवेश करती है। ये जब ये तंत्र क्रिया आपके घर में पहुंचती है तो आपके घर में प्रवेश करने के लिए ये आपका दरवाज़ा खटखटाती है, या आपके नाम से किसी परिचित की आवाज़ का सहारा लेके आपको आवाज़ देती है। अगर आप दरवाज़ा खोल देते हैं या आवाज़ का रिप्लाई दे देते हैं तो ये क्रिया आपके ऊपर आ जाती है या आपके घर में प्रवेश कर जाती है। जो भी भूत प्रेत नकारात्मक शक्ति है वो आपके घर में प्रवेश कर जाती है। अगर वो भूत प्रेत जिन मसान है जिस व्यक्ति के नाम पे छोड़ा गया है, वो उसके शरीर में प्रवेश कर जाता है। इसके बाद वो अपना प्रभाव दिखाने लगता है। जब आपके घर में ऐसी शक्तियों का प्रवेश हो जाता है तो घर में ग्रह कलेश, घर में दुख बीमारियों का प्रवेश हो जाता है, आपका पैसे का नाश होने लगता है, धन की हानि होने लगती है, आपके घर से लक्ष्मी सुख शांति का वास खत्म हो जाता है, आपका काम धंधा बिगड़ने लगता है, आपकी उन्नति रुक जाती है और आप दरिद्रता की ओर बढ़ने लगते हैं। इस प्रकार आपके ऊपर और आपके घर के ऊपर तंत्र प्रयोग किया जाता है। दूसरा जो कारण है, अगर आपका रात में गेट बजता है या थपथपाने की आवाज़ आती है गेट, तो अगर आपका घर किसी ऐसी जगह पे है जहाँ चौराहा हो, तिराहा हो, या शमशान घाट हो, या रेलवे लाइन के पास हो, रेलवे क्रॉसिंग के पास हो, या किसी आसपास वीरान जंगल के पास हो आपका घर, तो ऐसी जगहों पे ऐसी समस्या देखने को हमें ज़्यादा मिलती है। ऐसी जगहों पे रहने वाली अतृप्त आत्माएं होती है, भूत प्रेत होते हैं, कई प्रकार की नकारात्मक शक्तियाँ भी होती है जो कि अतृप्त होती है, कई सालों से, कई समय से भटकती रहती है, भूख प्यास से अतृप्त होती है। तो ऐसी शक्तियाँ आपके घर में प्रवेश करना चाहती है, तो आपके घर में प्रवेश करने के लिए वो गेट खटखटाती है, आपका नाम का उच्चारण करती है, और अगर आप गेट खोल देते हैं या नाम का रिप्लाई दे देते हैं तो आपके घर में प्रवेश कर जाती है। या किसी व्यक्ति पर प्रवेश करने के बाद वो भोग करना चाहती है, अपने भूख प्यास को मिटाना चाहती है। अगर आपका घर किसी बड़े अस्पताल के पास में है या सरकारी अस्पताल के पास में, जहाँ पे कई लोग अकाल मृत्यु को प्राप्त होते हैं, अकाल मृत्यु मर जाते हैं,
वहाँ पर उनकी अतृप्त आत्मा भटकती रहती है। तो ऐसी जगह में भी हमें ये समस्या देखने को मिलती है। वो अतृप्त आत्मा रात के समय दूसरों के घरों के दरवाजे खटखटाती हैं ताकि उनके घर में प्रवेश कर जाए। जिस भी व्यक्ति की अकाल मृत्यु होती है, असमय मृत्यु होती है, उनकी आत्मा अतृप्त होकर भटकती रहती है और हमेशा ही अपने खाने पीने का, भोजन का प्रबंध करने के लिए दूसरों के घरों में प्रवेश करना चाहती है, किसी के शरीर पर प्रवेश करना चाहती है। तो उन सब के लिए ये इस तरह के रात में आवाज़ देती है, दरवाज़ा खटखटाती है। अगर आपका घर इस परिस्थिति में है या आपके साथ ये घटनाएं घटित होती है तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, सावधानी रखनी है कि आपको गेट कभी नहीं खोलना है या आपको उस आवाज़ की ओर कभी ध्यान नहीं देना है। क्योंकि अगर आपका कोई परिचित व्यक्ति होगा या दोस्त होगा तो आपको फ़ोन करेगा, वो आपको फ़ोन करके बोलेगा कि दरवाज़ा खोलिए। जब आपको फ़ोन नहीं आया या किसी प्रकार का आपके व्यक्ति, जिस परिचित व्यक्ति की तरफ से आपको कोई संकेत नहीं दिए गए कि हम आने वाले हैं, तो आपको गेट खोलने की ज़रूरत नहीं है। तीसरा जो कारण है आपका रात में नाम लेना। कई बार हमें ये महसूस होता है या किसी विशेष व्यक्ति को महसूस होता है कि रात के समय उसका कोई नाम ले रहा है या बार बार पुकार रहा है। कई बार तो ऐसा भी महसूस होता है कि किसी परिचित व्यक्ति की आवाज़ में या किसी रिश्तेदार की आवाज़ में या दोस्तों की आवाज़ में ये नाम लिया जाता है। इसे निशी डाक भी कहा जाता है, जो बंगाल में काफ़ी प्रचलित है। निशी का अर्थ है रात और डाक का अर्थ है आवाज़। इसे निशी डाक कहा जाता है। ये 3 बार आवाज़ दिया जाता है। अगर इन 3 आवाज़ों में अगर आपने रिप्लाई दे दिया या किसी तरह से आपने गेट खोल के बाहर देख लिया तो ये जो क्रिया है नकारात्मक ऊर्जा की, वो आपके ऊपर आ जाएंगी। जो भूत प्रेत है वो आपके शरीर में प्रवेश कर जाएगा। तो आपको इन आवाज़ के ऊपर ध्यान नहीं देना है। जब कोई आपका रात में नाम ले या पुकारे तो आपको उसे सुनना नहीं है या किसी भी तरह से आवाज़ नहीं देना है वापस, क्योंकि ये जो सारी क्रियाएं होती हैं ये भूत प्रेत द्वारा की जाती हैं। ये गलत एनर्जी होती है या तंत्र क्रिया द्वारा ये एनर्जी पहुंचाई जाती है। तो इसे आपको ध्यान नहीं देना है या किसी भी तरह से आपको रिप्लाई नहीं देना है। जो अगला है कारण, आपके छत के ऊपर धम-धम की आवाज़ आना या घुंघरू की आवाज़ आना या सीढ़ी से चढ़ते उतरने की आवाज़ आना। पर आप जब देखते हैं तो वहाँ पे कुछ नहीं होता है। कई बार लोगों को ऐसा महसूस होता है कि हमारे छत पे कोई धीरे धीरे चल रहा है, जिसके पायल की या घुंघरूओं की आवाज़ आ रही है या सीढ़ी से कोई बार बार उतरता चढ़ता हो, ऐसा महसूस होता है। पर वो जब देखते हैं तो उन्हें कुछ दिखाई नहीं देता। कई लोग ऐसे सोचने लगते हैं कि कहीं देवी तो नहीं। तो हम आपको बता दें कि इस तरह की जो घटनाएं होती है कोई दैवीय ऊर्जा नहीं करती। ऐसी घटनाएं कभी दैवीय ऊर्जा करेंगी नहीं जिससे कि भय उत्पन्न हो। दैवीय जो ऊर्जा होती है या किसी माता या देवी की जो शक्ति होती है वो कभी किसी को नहीं डराती है या ऐसा कोई संकेत नहीं देती है कि जिसकी वजह से किसी को अकारण ही भय उत्पन्न हो या डर जाए। वो डायरेक्टली आपको संकेत देती है, सपना के माध्यम से संकेत देती है। पर जब इस प्रकार से आपको संकेत मिलते हैं आपकी छत के ऊपर या सीढ़ियों के ऊपर, तो किसी प्रकार की भूत प्रेत, चुड़ैल, डाकन या शाकन जैसी नकारात्मक शक्तियों का प्रकोप हो सकता है। ऐसी सारी क्रियाएं भूत प्रेत द्वारा की जाती है जिससे कि आपके मन में भय उत्पन्न होता है। उन ऊर्जाओं का काम यही होता है कि वो आपको भयभीत करे, डराए। आपको अपनी सुरक्षा के लिए, अपने घर की सुरक्षा के लिए आपको घर में धूप दीप जलाना चाहिए, घर में धूनी देनी चाहिए या घर में बजरंग बाण का जाप करना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। घर के बाहर पंचमुखी हनुमान जी का फोटो लगाना चाहिए और नित्य शाम के समय हमें घर में कंडे सुलगा के धूनी देनी चाहिए, जिससे कि नकारात्मक ऊर्जा हमारे घर से चली जाए और हमारे घर की सुरक्षा हो। हम अगले वीडियो में हमारे अपने सुरक्षा और घर की सुरक्षा के लिए उपाय बताएंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। हर हर महादेव, जय माँ काली।